तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो का वैसे मैंने एक पार्ट 1 बना रखा है, तो ये आप पार्ट 2 समझ सकते हैं। ऐसे साउंड इफेक्ट्स, ऐसे फनी साउंड इफेक्ट्स जिन्हें आप अपनी यूट्यूब की वीडियोस में यूज़ करके, या कोई सी भी अपनी वीडियो पे इंस्टाग्राम रील्स वगैरह हो गया, या कहीं की भी वीडियो में यूज़ करके उन्हें बहुत ही फ़नी बना सकते हैं। क्योंकि मैं फ़नी साउंड इफेक्ट्स बताने वाला हूँ। वैसे एक नॉर्मल भी चल जाएंगे, वीडियो में काफ़ी बेहतरीन वीडियो को बनाने के लिए ये इफेक्ट्स काम में आएंगे। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं, पर उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। और गाइस अगर आपको मीम भी लगाने हैं अपनी वीडियोस में, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो और बनाई है जस्ट इससे पहले, तो आपको चैनल पे मिल जाएगी। साथ ही में डिस्क्रिप्शन में भी इस वीडियो का लिंक दे दूँगा। तो गाइस अब चलिए शुरू करते हैं और आपको बताता हूँ मैं कि आपको कैसे सारे साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे। तो गाइस चलिए आपको मैं लेके चलता हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको वहाँ पे मैं सब समझा देता हूँ। हाँ तो गाइस अपन आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो गाइस अब चलिए मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे ये सारे साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करने हैं और आपको ये कहाँ से मिलेंगे। तो गाइस उसके लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, जो ऐप आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। मात्र 17-18 MB का ऐप है। तो गाइस ये है वो ऐप, फनी ये साउंड बुलेट करके इसका नाम है। तो गाइस अब इस पे करेंगे अपन क्लिक। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे 4 ऑप्शन आएंगे। तो सबसे पहले जो साउंड बटन्स वाला ऑप्शन है, यहाँ पे अपन को क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे देखिए गाइस कितने सारे साउंड इफेक्ट्स हैं, यहाँ तक है, करीबन 100 से ऊपर है गाइस ये। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, जैसे जो भी आपको डाउनलोड करना है, जैसे ये एयर हॉर्न हो गया, मान लो ये वाला है, ये पहले आपको यहाँ से सुनना हो तो उस पे नाम पे क्लिक करना है, ये आपको सुनाई दे जाएगा। अब उसके बाद में आपको डाउनलोड जब इसे करना है, तो आपको ये जो एरो बन रहा है यहाँ पे क्लिक करना है, डाउनलोड वाला साइन पे थोड़ा सा वेट करना है। एक बार हाँ ये हो चुका है। अब आपको अपने जाना है मोबाइल के डाउनलोड्स वाले सेक्शन पे। तो मैं भी आपको जाके बताता हूँ अपने मोबाइल के डाउनलोड वाले सेक्शन में। तो भाई ज़रा डाउनलोड, ये साउंड बटन्स में आपको जाना है, या फिर आपको यहाँ से जाके आपके जो भी है म्यूज़िक वगैरह में, ऑडियो में जाके साउंड बटन्स वाला जो फोल्डर है वहाँ पे जाना है। आप सबके मोबाइल की अलग अलग सेटिंग्स रहती है, तो आपको बस ऑडियो में जाके साउंड बटन्स ढूंढना है। उसके बाद में ये जो दो तो मैंने पहले कर रखे थे, ये जो तीसरा अभी मैंने करा है 257 पे, ये टाइम आप देख सकते हो। ये आपने जैसे सुन लिया, तो यहाँ से आपको ये सारे मिल जाएंगे। और फिर आप अपने नॉर्मल किसी भी जो जो भी आप यूज़ करते हैं एडिटिंग ऐप, वहाँ से आप जाके इसको अपनी वीडियोस में ऐड कर सकते हैं। तो गाइस बस ये इतना सिंपल सा फंडा है इसको डाउनलोड करके लगाने का और अपनी वीडियो को बेहतरीन बनाने का। तो गाइस चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब याद से करना और वीडियो को शेयर भी कर देना। तो गाइस चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, थैंक यू, बाय बाय।